हेलो एवरीवन, वन सेकंड, वेलकम टू माय चैनल। सो गाइस, काफी दिनों से आपके साथ कोई वीडियो शेयर नहीं कर पाया क्योंकि यार थोड़ा बिजी था, इस वजह से शेयर नहीं हो पाया। तो आज छुट्टी है, सोचा कि यार क्यों ना आपके साथ एक वीडियो शेयर किया जाए। तो निकल पड़े हैं कुछ घूमने के लिए। तो ये जो देख रहे हो, इसकी बदमाशी और इसकी जिद पर इसको घुमाने के लिए ले जा रहा हूँ। तो ले जाना ही है, मुझे भी जाना था, तो साथ में आपको भी ले चलते हैं और क्या क्या चीज करते हैं वो आपके साथ शेयर करते चलते हैं। तो इस वीडियो में बने रहना भाई, यार कुछ तो मजा आ जाएगा आपको। तो चलो निकलते हैं यार, निकल तो चुके हैं वैसे भी, तो आप मेरे साथ निकलो। सो गाइस, अभी हम निकल पड़े हैं। तो यार रास्ता बिल्कुल नैरो है, जैसे आपको पता है नुब्रा का जो है ये रोड काफी नैरो होता है, लेकिन इसमें ट्रैफिक की वजह से ना ड्राइव करने में मजा भी नहीं आता है यार। सच बताऊं तो अगर ऐसे खुला हो तो फिर निकलने में भी मजा आता है और ड्राइव करने में भी मजा आता है, लेकिन अगर ट्रैफिक जाम हो जाए तो क्या ही यार कहना, फिर तो मजा ही नहीं आ पाता है, सच्ची बात बताऊं आपको। तो अभी इस वक्त तो मजे ही मजे हैं, रोड बिल्कुल खाली है। अभी टूरिस्ट का आना जो है शुरू हो जाएगा। ये बाइकर्स घूम के वापस जा रहे हैं, देखो आप गाड़ी के आगे जो है ना, ये बाइकर्स 3 जा रहे हैं, इनको भी मजा आ रहा है। मौसम बड़ा सुहाना और लाजवाब हो रखा है, बादल खिले हुए हैं और धूप जो है बादलों के पीछे। लोकेशन सैंड ड्यून हर तरफ है और मैं आज अपने छोरे को लेके आया हूँ। ये देखो मजा आया? हाँ, खुशी इसके चेहरे से पता चल रहा है भाई। देखो वापस जाना है, वापस जाएंगे, अभी वापस जाएंगे, ठीक है? हाँ, सैंड ड्यून में आ गए हम, सैंड ड्यून में। सो लुक एट गाइस, बहुत ही अमेजिंग व्यू यहाँ से आता है। आप देख सकते हो सूरज जो है आग मचोली खेले जा रहा है और ग्रुप भी होने वाला है। सो बच्चे को लेके आया। हाँ हाँ तो गाइस, अभी ये जो है रुक नहीं रहा है, कह रहा है कि वापस जाएंगे, वापस जाएंगे। वापस जाना है? हाँ चलाओ, फिर चलाओ, बैठो। हाँ आप चलाओगे? अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, अभी चलाएंगे। तो गाइस अभी थोड़ी देर बैठे हैं और यहाँ से थोड़ा सा जो है ना चला के फिर इसको मस्ती करा के वापस हम निकलते हैं घर की तरफ यार।
तो गाइस वापस होने लगे हैं, अब ये जो है रुक नहीं रहा है, तो चलो। होप सो गाइस आपको वीडियो पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए, अपने आसपास सफाई रखें। मिलते हैं किसी दूसरी जगह पर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।